देखते आंखों सुनते कानों को हमारे इस चैनल स्ट्रीट फूड का जायका में आप सब लोगों का स्वागत है। आज हमें फिर एक बार एक नई रेसिपी के साथ हाजिर है। आज की हमारी रेसिपी है साउथ इंडियन मसाला टी। साउथ इंडियन मसाला टी के लिए हमको जो मसाले दरकार है वो हमारे पास काली मिर्ची, शक्कर, इलायची, चाय का पत्ता, अदरक, पट्टा जिसको हम दालचीनी भी बोलते हैं, और दूसरा हमें पुदीना भी चाहिए। ये आप चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते। चाय के लिए जो भी मसाले हमने लिए हैं उसमें अदरक एक आधा इंच का एक अदरक का टुकड़ा लिया है, और दालचीनी 2 पीस लिया है, और ये हमने इलायची एक 2 पीस लिया है, और हमने काली मिर्ची भी 5 से 6 दाने लिए हैं, और हमने पुदीना का भी 2 पीस लिए हैं। ये हम बाद में आपको बताएंगे। इस सब को हम पहले क्रश करेंगे, पुदीना बाद में डालेंगे, पहले इनको क्रश करेंगे। बिल्कुल हाफ क्रश करना है, वो हमें इस्तेमाल करना है। ये देखिए हाफ क्रश हो गया, यही हमें इसमें चाय में इस्तेमाल करना है। 2 कप चाय बनाने के लिए हम कम से कम 2.5 गिलास पानी डालेंगे। अब हमें चाय का जो पानी रखा है वो बिल्कुल उबल रहा है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे जो हमने क्रश करके रखे थे। अब इसको हमें 2 से 3 मिनट तक पकने के लिए देंगे, ताकि इसका जो फ्लेवर है चाय में अच्छी तरह से आ जाए। अब चाय का पानी पूरा उबल रहा है, मसाले भी बिल्कुल अपने कलर छोड़ दिए हैं। अब हम इसमें पुदीना भी ऐड करेंगे। अब हम इसमें चाय की पत्ती 1-2 चमचे ऐड करेंगे। इसको हम 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे। ये जो मसाला टी हम बना रहे हैं ये बिल्कुल अभी जो सर्दियां शुरू हुई है उसके वास्ते, जो लोगों को सर्दी जुकाम नज़ला आ जाता है, ये उसके लिए बहुत ही बेहतरीन इलाज है। आप बड़े छोटे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। इसमें गले का दर्द, बलगम, खांसी, नज़ला, जुकाम, अक्सर ये साउथ इंडिया में इस चाय को पिया जाता है। अब 1.5 से 2 मिनट भी हो गए। अब देखिए इसका जो कलर कितना अच्छा आ गया। अब इसमें हम दूध भी ऐड करेंगे, लेकिन दूध की एक शर्त है, दूध गर्म इसमें ऐड करना है, ठंडा दूध नहीं। ये 1 गिलास दूध जो हमने लिया है उसको हम ऐड करेंगे। अब इसको फिर हम 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे। लगभग चाय तैयार होने को आ रही है, फिर इसमें भी 1 मिनट लगेगा परफेक्ट चाय बनने में। आप देख रहे हैं चाय का थिकनेस भी आप देख रहे हैं, और कलर भी बेहतरीन आया है। अब ये चाय बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें 2 चम्मच शक्कर भी ऐड करेंगे। अब ये चाय हमारी रेडी हो गई। अब हम इसको सर्व करेंगे। ये चाय रेडी होके ये हम गिलास में हम डालेंगे। देखिए अगर आप लोगों को ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलेंगे हम फिर एक नए वीडियो के साथ।